हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा रखता हूँ सब खैरियत होगा। दोस्तों आज मैं आपको जो दिखाने जा रहा हूँ वो वास्प कंपनी का 600 वॉट का एम्पलीफायर है, जो मैंने ऐसे दो खरीदे हैं, एक यहाँ है और एक यहाँ है। ऐसे दो एम्पलीफायर मैंने खरीदे हैं वास्प कंपनी के, तो जिसका पूरा लुक इस तरह से है दोस्तों, आप देख सकते हैं। ये प्लेट हीट सिंक साथ में नहीं आता दोस्तों, हीट सिंक लगाना पड़ता है। ये मॉसफेट मैंने टेढ़े मेढ़े इसलिए लगाए हैं क्योंकि मैंने हीट सिंक गलत इस्तेमाल किया है। ये हीट सिंक जो इस तरह से जो कैप है ऐसा नहीं चाहिए, ऐसी तरह से ऐसी तरह से जो लाइन आती है ऐसा हीट सिंक चाहिए। इसलिए मुझे थोड़ा जुगाड़ करके मॉसफेट लगाना पड़ा, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है, चलता है। और ये कॉपर का प्लेट देख रहे हैं वो साथ में आता है दोस्तों, इसमें थ्रेड लगाए हुए आते हैं, सारे नट बॉल्ट भी साथ में आते हैं दोस्तों। और इस तरह का ये पूरा बोर्ड आता है दोस्तों, आप देख लें, इस तरह का ये पूरा बोर्ड है। और जिसके अंदर ये 6 मॉसफेट लगाए हैं, उसका सारा डिस्क्रिप्शन तो उनकी वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसके अंदर ये सारा होगा, जिसमें से आप चेक कर सकते हैं कौन से कंपोनेंट यूज़ किए हुए हैं, वो सारे वहाँ आपको मिल जाएंगे। बाकी मैं जस्ट ऐसे ही बता रहा हूँ कि इस तरह से ये पूरा 600 वॉट का है, नीचे कुछ भी नहीं है, वायर कुछ भी नहीं है। और इस तरह से ये पूरा 600 वॉट का है। तो दोस्तों एम्पलीफायर जैसा एम्पलीफायर है, कुछ होकस पोकस उसमें नहीं है, सिंपली मेड इन इंडिया का सिंपली एम्पलीफायर बनाया हुआ है। आवाज़ बहुत बढ़िया है उसका। और दोस्तों ये कॉपर का जो प्लेट लगाया हुआ है ये बहुत काफ़ी गर्म होता है दोस्तों, और उसके पैड साथ में नहीं आते, इसके लिए मैंने लगाए हैं। ऐसे एक्स्ट्रा पैड आपको लगाने पड़ेंगे, नहीं लगाएंगे तो अभी चलेंगे, लेकिन मैंने लगा दिए हैं क्योंकि ये गर्म होता है। हीट सिंक तो इतना बड़ा है, गर्म होने का कोई खतरा है नहीं। तो दोस्तों इस तरह से ये 600 वॉट का वास्प कंपनी का एम्पलीफायर है। तो मेरे वीडियो पर सारे उसके एम्पलीफायर है। 100 वॉट का भी है, 200 वॉट का भी है, 400 वॉट का भी है, और लास्ट में ये बाकी रह गया था तो ये 600 वॉट का भी मैंने वास्प कंपनी का उसमें रख दिया है दोस्तों। तो अभी उनका पूरा सारा सीरीज था वो मैंने यूट्यूब पर रख दिया है, अभी कुछ उनसे ख़रीदने का मुझे बाकी नहीं है। तो दोस्तों इस तरह से है, और ये मैंने पूरा यहाँ सेटअप कर दिया है, जो आप देख सकते हैं। ये वायर है, ये प्लस का है, जो जिसमें ये यहाँ से उसको बनाना पड़ता है, उसको नेगेटिव पॉजिटिव का पावर सप्लाई बनाना पड़ता है। तो मैंने 1000 mAh 63 वॉट के ये 4 कैपेसिटर लगाए हुए हैं, और ट्रांसफार्मर मैंने छोटा लगाया है, 24 5 एम्पीयर का मैंने ट्रांसफार्मर लगाया है, क्योंकि मुझे सिर्फ टेस्ट करना था। और ये रेड वायर यहाँ लगता है जो ब्लैक पॉजिटिव है पावर सप्लाई से, और ये 2 कनेक्टर दिए हैं, इसमें ये नेगेटिव लगता है और यहाँ पर ग्राउंड लगता है दोस्तों। यहाँ ऑडियो का इनपुट है और यहाँ का स्पीकर का आउटपुट है, और कोई ज़्यादा कनेक्शन नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों अभी आपने सारा देख लिया, तो मैं उसका साउंड भी टेस्ट करके आपको दिखा देता हूँ। कोई बास ट्रबल वाला उसमें कोई एम्पलीफायर लगाया हुआ नहीं है, नॉर्मल एंड क्लीन साउंड है। आप जब बास ट्रबल लगाएंगे तो आपको थोड़ा चेंज मिलेगा दोस्तों, वरना ये टोटली जो सेलफोन में जो आवाज़ होता है वही क्लीन आवाज़ आपको सुनने मिलेगा, जिसमें कोई बास ट्रबल आपको सुनने मिलेगा नहीं। तो दोस्तों मेरे पास ये स्पीकर पड़े हुए हैं, जिसमें 12 इंच का वूफर लगाया हुआ है, एक मिड रेंज और एक ट्विटर है, और उसमें एक क्रॉस ओवर भी लगाया हुआ है दोस्तों। तो उसके ऊपर मैं आपको ये मोनो साउंड आपको बजा के मैं सुनाऊंगा दोस्तों।
दोस्तों मैं उसका साउंड टेस्ट करके आपको सुना रहा हूँ। इसमें पहले में मैंने किया था, लेकिन क्या होता है, ये लेफ्ट और राइट जो इनपुट आता है ऑडियो में से, उसमें 2 वायर साथ में लगाते हैं तो आवाज़ बराबर नहीं आती। इसलिए मैंने अभी सिर्फ एक ही चैनल, एक ही वायर लगाया है, राइट वाला, लेफ्ट वाले को छोड़ दिया है, जो आप देख सकते हैं। तभी अभी आवाज़ उसका अच्छा आ रहा है। तो मैं आपको साउंड टेस्ट सुना रहा हूँ दोस्तों। तो दोस्तों सुपर डुपर आवाज़ है, कोई कुछ छेड़खानी करने का कोई ज़रूरत नहीं। मैं कुछ भी घुमाना नहीं चाहता, जैसा है वैसा ही रखना चाहता हूँ। तो दोस्तों यही वीडियो था। आप खरीदे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कीमत में इतनी ज़्यादा नहीं है। जो मेरे पहले एम्पलीफायर थे करीब बहुत महंगे थे, उसके कंपैरिजन में ये काफ़ी सस्ता और बढ़िया क्वालिटी का एम्पलीफायर 600 वाट का दोस्तों एम्पलीफायर है। तो उसके सारे एम्पलीफायर सारे 400 वाट वाले में भी बहुत अच्छा आवाज़ है उसका। और अगर ये ट्रांसफार्मर 24024 5 एम्पियर का मैंने लगाया, ऐसा अगर 30-0-30 लगा देते हैं, 35-0-35 10 एम्पियर का लगा देते हैं, 8 एम्पियर का लगा देते हैं, तो उससे भी साउंड दोस्त ज़्यादा मिलेगा। अभी जो आपने सुना वो स्पीकर में 12 इंची 150 वाट का वूफर और मिड रेंज और एक ट्विटर लगाया हुआ था दोस्तों। यही वीडियो था। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।